फिंगर लो करने का, दोनों हाथ स्कैपुला में सपोर्ट करने का, राइट। देन मिड लाइन में लिफ्ट उठाने का, फ्लैट रिटेन करने का, 3 टाइम्स पुश डाउन, डाउन वेट पुश करने। देखो 1 2 3, ऑपोजिट साइड, 1 2 3, देन मीडियम, 1 2 3। देन आपको स्कैपुला और यहाँ से वाइड ओपन करने का। देखो मेरा यहाँ से ओपन, राइट, 1 2 3, perfect।